गुड मॉर्निंग टू ऑल ऑफ यू. टुडे वी विल स्टडी अबाउट द रेस्पिरेशन. रेस्पिरेशन, व्हाट इज रेस्पिरेशन? आज हम लोग श्वसन के बारे में, इसको हिंदी में श्वसन बोलते हैं. आज हम लोग श्वसन के बारे में या रेस्पिरेशन के बारे में पढ़ेंगे. ओके, सो यू नो दैट देयर आर टू टाइप ऑफ लिविंग बीइंग इन द वर्ल्ड. द वन इज एनिमल and other is plants, animals and plants. So both are living beings because both have property of, both have feature, means both respire, both have feature of respiration. या आप ऐसे कह सकते हैं दोनों में श्वसन होता है, इसलिए दोनों आपके living being हैं. So we should know what is respiration. श्वसन है क्या? श्वसन है क्या? श्वसन एक लाइफ प्रोसेस है, हम सभी जानते हैं. वी ऑल नो अबाउट द रेस्पिरेशन. सो रेस्पिरेशन टेक्स प्लेस इन एनिमल एज वेल एज इन प्लांट्स. ओके, इन बोथ लिविंग बींग रेस्पिरेशन टेक्स प्लेस, दोनों में रेस्पिरेशन होता है. बट देर इज द प्रोसेस ऑफ रेस्पिरेशन इज डिफरेंट इन द प्लांट एंड एनिमल. इन द प्लांट एंड एनिमल दोनों में रेस्पिरेशन का प्रोसेस डिफरेंट है. How can you say the process of respiration is different in plant and animals? As you know that plants are developed up to the tissue level. यानी प्लांट में जो डेवलपमेंट होता है वो टिश्यू लेवल तक होता है. After, but in the case of animal, the tissue form the organ, tissue form the organ and organ form organ system. Okay? So the respiration takes place in the organ system. In the case of animal, there is a respiratory system. But when we study about the respiration, when we study respiration in plants, then we know that the respiration takes place only in the tissue or cellular level. Okay? But in case of animals, there is organ system. In higher, when we talk about the higher animals, there is an organ system. And the respiration take place in this organ system. So, in the respiration, when we study about the respiration process, so it completes into three steps. When we in animals, the respiration process in animals, it completes into three steps. First is, you know, breathing. The second is exchange of gases. And the third is cellular respiration. Cellular respiration. But when we study respiration in the plants, then there is only one process, that is cellular respiration. Okay? Because you know that plants are, in the plant, organ and organ system are not developed. Only they are developed up to the tissue level. Okay? So, in the plants only cellular respiration takes place, but in case of animal there is a developed, in animals especially in the higher animals there is a developed respiratory system. So it takes place, it completes into three steps: breathing, exchange of gases, and the third step is cellular respiration. And this cellular respiration is common in both plants as well as in animals. Okay? So we should know about the when we talk, since we will study respiration in the human being, so we should know about the first of all we should know about the definition of respiration. What is respiration? हम सभी अभी तक जानते हैं, ठीक है, कि रेस्पिरेशन जनरली भी से इन, अगर आपसे पूछा जाए तो रेस्पिरेशन क्या है, तो आप क्या बताएंगे? इनटेक ऑफ ऑक्सीजन एंड इवोल्यूशन ऑफ CO2 इज कॉल्ड रेस्पिरेशन.
but this is only breathing. The intake of oxygen and evolution of carbon dioxide is only breathing. It's only one step of the respiration. It's not complete respiration. So we should know the definition of the respiration. What is definition of respiration? In general way, we know that हम सामान्य तौर पे जानते हैं ऑक्सीजन लेते हैं कार्बन डाइऑक्साइड निकालते हैं, लेकिन जब यही ऑक्सीजन दिस ऑक्सीजन विच वी टेक इन टेक दैट गोज टू द सेल्स एंड देर इज कम्बशन ऑफ फूड मटेरियल लाइक ग्लूकोज प्रोटीन फैट. व्हेन देर इज कम्बशन ऑफ दिस फूड मटेरियल विद द हेल्प ऑफ ऑक्सीजन इट रिजल्ट्स इनटू एवोल्यूशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड and a lot of energy. So in complete respiration, definition of respiration, we will say that when we take carbon dioxide, when we take oxygen and this oxygen goes to the cells of the different animal or plants in different living being, when it goes to the different living being, the food material is oxidized with the help of oxygen, resulting in the evolution of carbon dioxide and formation of a lot of energy. Okay, that is complete definition of respiration. या हिंदी में अगर हम कहें तो श्वसन वह एक प्रक्रिया है. Respiration is a process. जो श्वसन वह प्रक्रिया है जिसमें हम ऑक्सीजन लेते हैं और यह ऑक्सीजन कोशिकाओं में जाकर वहां पर जो फूड मटेरियल होता है उसका ऑक्सीकरण होता है फूड मटेरियल का इस ऑक्सीजन की हेल्प से, और परिणाम स्वरूप कार्बन डाइऑक्साइड निकलता है और अत्यधिक मात्रा में एनर्जी भी आपकी रिलीज होती है. एंड नाउ दिस एनर्जी विच रिलीज ड्यूरिंग द प्रोसेस इज कन्वर्टेड इज स्टोर्ड इन द माइटोकॉन्ड्रिया इन द फॉर्म ऑफ एटीपी. यू नो एटीपी इज ए एनर्जी मॉलिक्यूल. द फुल फॉर्म ऑफ एटीपी इज एडेनोसिन ट्राइफॉस्फेट. ओके, so we know the respiration. What is अब हम जान चुके हैं what is respiration, definition हम respiration की जान चुके हैं what is respiration. Now when we study about the in the animals what is respiration, then we see that there is a respiratory system. So जब हम animals में study करेंगे respiration की, so we should first of all we should know about the respiratory system, because this respiration is a life process and it completes in a system, and the means the respiration completes in the system. That system, in which system? That system is called respiratory system. Means the respiration completes in the respiratory system present in the human body. So we should know about the respiratory system. What is respiratory system? So in human being it completes or you can say it includes nasal pore, nasal chamber, then pharynx, then followed by the larynx, then trachea, which bifurcate into two parts. One goes to the left lung and another goes to the right lung. In this way, number one, nasal pore, nasal chamber, lungs is the main part of the respiratory system. And these are the supporting part of the respiratory system. We know that there is a diagram
of the respiratory system in which nasal pore from nasal pore there is a pharynx nasal pore. This is a roughly diagram of respiratory system. Nasal chamber, pharynx, larynx, trachea. It bifurcates in the two part. The left side, in the left side, the trachea goes to the left lung, and in the right side, trachea goes to the right lung. Left lung, right lung. Okay. So we know in the human being, जैसे आप देख रहे हैं ये nasal pore है, nasal pore के अंदर nasal chamber, उसके बाद फिर आपका आता है पीछे pharynx. Pharynx is the common part. It also comes in the digestive system. Digestion जो हम पढ़ते हैं digestive system में भी ये common part है, क्योंकि जब mouth से आपका mouth cavity and then it mouth cavity is followed by the larynx, यानी उसके बाद followed by the pharynx, यानी pharynx आता है. और जब हम रेस्पिरेटरी सिस्टम में आते हैं तो वहां पर भी नेजल पोर के बाद फेरिंग्स आता है. सो दिस इज कॉमन पार्ट इन द डाइजेस्टिव एज वेल एज इन द रेस्पिरेटरी सिस्टम. बिकॉज यू एंड उसके बाद हम देखते हैं फेरिंग्स के बाद अगर हम डाइजेस्टिव सिस्टम पढ़ गए तो इन द डाइजेस्टिव सिस्टम फेरिंग्स इट गोज टू द एसोफेगस. इन डाइजेस्टिव सिस्टम ये असोफेगस आपका फेरिंग्स गोज टू द असोफेगस, यानी फेरिंग्स असोफेगस यहां से कट जाता है असोफेगस में और डाइजेस्टिव सिस्टम का पार्ट होता है. और यहां पर लैरिंग्स व्हेन इट गोज टुवर्ड्स द लैरिंग्स दैट इज पार्ट ऑफ रेस्पिरेटरी सिस्टम. ओके, जब ये लैरिंग्स की तरफ जाता है यहां पर तो ये पार्ट होता है आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम का. ओके, नाउ बताया आपको कि जब फेरिंग्स कॉमन पार्ट है दोनों सिस्टम में, डाइजेस्टिव सिस्टम में भी ये आता है और आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम में आता है. और यही फेरिंग्स जब आपका कट जाता है, फेरिंग्स जो है आपका जो पीछे की तरफ भाग है ये जब आगे की तरफ आ जाता है तो ये आपका क्या हो जाता है, यानी ये डिवाइड हो जाता है दो भागों में. एक आपका डाइजेस्टिव सिस्टम में आता है जो कि आगे चलकर एसोफेगस बनाता है, और पीछे एक भाग जो होता है हमारा वो कहाँ चला जाता है, लैरिंग्स में, जो कि आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम बनाता है. तो हम यहाँ पर जो पढ़ रहे थे लैरिंग्स के बारे में, ये लैरिंग्स और उसके बाद ये आपका ट्रेकिया, ये जो आपके निक वाला पोर्शन है इसमें आपका ये लैरिंग्स, और लैरिंग्स इसके नीचे आप यहीं पर आप देखते हैं एडम्स एप्पल भी आपका होता है. एडम्स ये जो उठा हुआ भाग होता है लेकिन कार्ड एडम्स एप्पल, और इसके नीचे ये आगे चला जाता है जो हमारे चेस्ट पार्ट में इट इज ए विंड पाइप आर ट्रेकिया, विंड इसे ट्रेकिया बोलते हैं और ये विंड पाइप भी कहलाता है. ओके, और ये आपका नीचे बाइफर्केट हो जाता है इन द पोर्शन ऑफ चेस्ट. इट बाइफर्केट्स इन टू पार्ट, ये दो भागों में बट जाता है. लेफ्ट वाला साइड आपके लेफ्ट लंग को जाता है, राइट वाला साइड आपका राइट लंग को जाता है. एंड अगेन दीज ट्रेकिया इट डिवाइड्स इनटू डिफरेंट ब्रांचेस. द फर्स्ट डिवीजन अगर सबसे पहले डिवाइड होता है तो इसको फर्स्ट ब्रांकाई बोलते हैं. सेकेंड डिवीजन इसका अगेन होता है तो ये सेकेंड ब्रांकाई बोला जाता है. फिर तीसरी बार होता है इसको टर्शियरी ब्रांकाई बोलते हैं.
एंड द डर्सी ब्रोंकाई इट ओपन्स इन अ स्मॉल पोर दैट इज नोन एज एल्वियोलाई. ओके, दीज स्मॉल पोर्स विच आर वेन यू सी द डायग्राम ऑफ लंग्स इन दिस टाइप ऑफ डायग्राम यू सी दिस टाइप ऑफ डायग्राम्स दीज आर द पोर्स विच आर प्रेजेंट ऑन द अपर सर्फेस ऑफ द लंग. एंड दीज पोर्स आर कॉल्ड एल्वियोलाई. ओके, सो द रेस्पिरेटरी सिस्टम इंक्लूड्स नेजल पोर, नेजल चैम्बर, फेरिंग्स इट्स कॉमन पार्ट इन डायस्टिव एज वेल एज इन रेस्पिरेटरी, लेरिंग्स, ट्रेकिया, लंग्स, एंड यू नो दैट लंग्स इज द मेन पार्ट ऑफ द रेस्पिरेटरी सिस्टम. ये लंग जो है आपका, जिसको फेफड़े बोलते हैं, ये दो भाग होते हैं और यही मेन पार्ट होता है आपका रेस्पिरेटरी सिस्टम का. अब हम यहां देखते हैं, सिंस वी हैव टू स्टडी अबाउट द रेस्पिरेशन दैट इज ए लाइफ प्रोसेस विच कंप्लीट्स इन द रेस्पिरेटरी सिस्टम. सो इन द रेस्पिरेटरी सिस्टम इन द रेस्पिरेशन व्हाट वी सी दैट देयर आर व्हेन हम ऑक्सीजन को लेते हैं, वी इनटेक ऑक्सीजन, और ऑक्सीजन कहाँ आती है, नेजल पोर से. हम जनरली लेते हैं कभी कभार ऑक्सीजन, आपने देखा होगा वी टेक ऑक्सीजन फ्रॉम आवर माउथ. माउथ ये ओपनिंग ये भी है, माउथ से भी हम ऑक्सीजन ले लेते हैं और वो जाती है कहाँ पर, डाइजेस्टिव सिस्टम में नहीं जाएगी. क्यों? क्योंकि वो हमने बताया था माउथ से एक ये फेरिंग्स कॉमन पार्ट है. हम माउथ से भी ऑक्सीजन ले लेते हैं तो वो भी हमारे कहाँ जाती है, फेफड़ों में, लंग्स में ही जाती है. हम नाक से यहाँ नेजल पोर से लेते हैं तो वो भी कहाँ जाती है, वो भी हमारे कहाँ जाती है, फेफड़ों में ही जाती है. ऑक्सीजन दोनों जाएगी फेफड़े में, ऐसा नहीं कि माउथ से ले ले तो वो सीधे डाइजेस्टिव सिस्टम, स्टमक वगैरह में चली जाए. क्यों नहीं जाती है, इसके पीछे रीजन हमने बताया फेरिंग्स कॉमन पार्ट है. ये यहां से आता है फेरिंग्स. फेरिंग्स अभी हमने आपको बताया था एक पार्ट आपका चला जाता है डाइजेस्टिव सिस्टम में एसोफेगस में, ठीक है, एसोफेगस बनाता है या जिसको ग्रास नाक बोलते हैं, ठीक है. एंड द वन कम्स इनटू द फेरिंग्स, एक पार्ट कॉमन हो गया, और वन कम्स इनटू द लेरिंग्स, एक आपका लेरिंग्स में चला आता है. तो लेरिंग्स में चला आता है, यहाँ पर लेरिंग्स के ऊपर एक ढक्कन होता है, एक कवर होता है जिसको बोलते हैं, ये इसकी ओपनिंग होती है, इसको बोलते हैं ग्लॉटिस, और इसके ऊपर जो कवरिंग होती है दैट इज कॉल्ड एपिग्लॉटिस. ओके, इसकी कवरिंग ऊपर जो है दैट इज कॉल्ड एपिग्लॉटिस. तो ये जो ऑक्सीजन आती है, ये ऑक्सीजन जो हम नेजल पोर से लेते हैं, ये कहाँ चली जाती है, दैट कम्स थ्रू द फेरिंग्स फॉलोड बाय द लेरिंग्स. यहाँ ग्लॉटिस का ढक्कन खुला होता है, यहाँ से चली जाती है लेरिंग्स में, लेरिंग्स से ये ऑक्सीजन चली जाती है ट्रेकिया में, और ट्रेकिया से दो भाग में, दोनों लेफ्ट राइट में और राइट लंग दोनों में ऑक्सीजन चली जाती है. एंड आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दैट दिस ट्रेकिया डिवाइड इन डिफरेंट टाइम्स, मीन्स इट डिवाइड्स इनटू, ये डिवाइड होती है दो से टू टू थ्री टाइम्स, दो तीन बार डिवाइड होती है. एंड द फर्स्ट इज फर्स्ट ब्रोंकाई, सेकेंड ब्रोंकाई, टर्शियरी ब्रोंकाई. ओके, तीन प्रकार के जो है आपका तीन डिवीजन इसमें पाया जाता है, ठीक है. अब यहाँ पर हम देखते हैं तीन डिवीजन हो गया, लास्ट में क्या एल्वियोलाई में खुलती है. तो ऑक्सीजन यहाँ से आते कहाँ पर, इन ब्रोंकाई, जो डिफरेंट ब्रोंकाई, सिंगुलर ब्रोंकस बोला जाता है, एंड द प्लूरल वर्ड इज ब्रोंकाई. तो ब्रोंकाई फर्स्ट सेकेंड टर्शियरी से होते हुए कहाँ चली जाती है, एल्वियोलाई. एंड आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू दैट एल्वियोलाई आर द ओपनिंग, दीज आर द पोर, दीज आर द ओपनिंग, ठीक है. ये पोर होते हैं, छिद्र होते हैं, छेद होते हैं, इनको बोलते हैं छिद्र बोलते हैं. ये ऑक्सीजन यहाँ से आती है इन पोर्स में, एंड ऑन द एल्वियोलाई डिफरेंट ब्लड वेसल्स आर प्रेजेंट. यहाँ पर बहुत सारी, जिसको हम कैपिलरी, ब्लड वेसल्स कई प्रकार की होती है, आप जानते हैं आर्टरी, वेन्स एंड कैपिलरीज. सो डिफरेंट टाइप ऑफ, आपके किसी भी सेलुलर पार्ट से ओनली कैपिलरीज आर अटैच्ड, केवल कैपिलरी ही अटैच्ड होती हैं.
So the different blood capillaries are attached, they are fitted on the alveoli, and these capillaries take oxygen from these alveoli, which comes through this respiratory process. यानी जो रेस्पिरेटरी प्रोसेस इस सिस्टम से जो आपका ऑक्सीजन आता है वो ऑक्सीजन एल्वियोलाई तक आता है. एल्वियोलाई ये पोर होते हैं, इन पर ब्लड कैपिलरीज होती है, ब्लड कैपिलरीज उस ऑक्सीजन को ले लेता है और लेने के बाद फिर वो कहाँ चला जाता है. आप जानते हैं कि ये आपकी कौन सी है, ये जो आपकी कैपिलरीज है, एक मिनट, as you know that in human body in general it's a roughly diagram to make you understand about the circulatory process. You know that the heart is four chamber and this is left heart, okay, left part of the heart, left heart, right heart, okay, and you know that the in the left portion of the heart there is circulation of pure blood means oxygenated blood and in the right part of the heart there is circulation of impure blood. Yani left part, heart ke left part mein hum kya dekhte hain, yahan par pure blood behta hai, pure blood, aur idhar hum kya dekhte hain, impure blood yahan par right portion mein paya jata hai, by circulate karta hai. So in the you know that artery contain pure blood and vein contain impure blood, but there is a exception in human body, and exception is that there is a vein, pulmonary vein, okay, so that is exception is pulmonary. Pulmonary artery and pulmonary vein, these are the exception. As we know that in the vein there is a circulation of impure blood and in the artery there is circulation of pure blood. यहाँ पर pure blood बहता है, यहाँ पर impure blood बहता है, लेकिन exception में जब हम pulmonary vein की बात करते हैं, pulmonary artery तो उल्टा हो जाता है, यहाँ पर pure blood बहता है और यहाँ पर आपका क्या हो जाता है, impure blood यहाँ पर circulate करता है, ठीक है. तो इसमें हम क्या देखते हैं, यहाँ पर जो आप यहाँ ऑक्सीजन आती है, ये ऑक्सीजन इन कैपिलरीज के द्वारा फिर कहाँ जाते हैं, पल्मोनरी वेन में. पल्मोनरी वेन यानी आप जानते हैं प्योर ब्लड यानी ऑक्सीजनेटेड ब्लड ये कंटेन करता है, और यही पल्मोनरी वेन कहाँ चली आती है आपके, कहाँ पर, राइट पार्ट ऑफ द हार्ट, ये कहाँ चली जाती है, राइट पार्ट ऑफ द हार्ट, ऑक्सीजनेटेड ब्लड को कैरी करता है, ठीक है. इट कैरीज द प्योर ब्लड या इट कैरी द प्योर ब्लड, ओके, इन द लेफ्ट पार्ट ऑफ द हार्ट. इस तरह से ये ऑक्सीजनेटेड ब्लड जो है आपका कहाँ चला आता है, ये लंग्स से कहाँ चला आता है, लेफ्ट हार्ट में चला आता है, ठीक है, और यहाँ से ये सर्कुलेट करता है, पंप. यू नो दैट द फंक्शन ऑफ हार्ट इज पंपिंग, इट पंप्स द ब्लड इन द डिफरेंट पार्ट ऑफ द बॉडी. यहाँ से पंप करता है और इसकी प्रोसेस हम लोग जानते हैं, ये थोड़ा सा अलग है. पहले ये हार्ट अरिकिल वेंट्रिकल कैसे, पे अरिकिल से ब्लड वेंट्रिकल में आता है, वेंट्रिकल से फिर आपका फिर जाता है डिफरेंट बॉडी पार्ट में. बट सिंस वी आर स्टडीइंग रेस्पिरेटरी प्रोसेस, रेस्पिरेशन प्रोसेस, सो वी विल नॉट डिस्कस हियर इन डिटेल. बस जनरली हम जानते हैं कि यहाँ से हार्ट से कहाँ चला जाता है, प्योर ब्लड डिफरेंट पार्ट में, और जो इधर पूरे बॉडी पार्ट से जो इनप्योर ब्लड आता है वो राइट हार्ट से होते हुए कहाँ चला जाता है, इस लंग, कहाँ चला जाएगा, लंग्स में. तो यहाँ पर कहाँ चला जाएगा, क्या होता है, ये डी ऑक्सीजनेटेड ब्लड होता है और यहाँ से कार्बन डाइऑक्साइड की इम्प्योरिटी कहाँ चली जाती है, इन लंग्स में, और लंग्स से आप जानते हैं कार्बन ऑक्सीजन यहाँ चला गया, ऑक्सीजन का फ्लो इधर हो गया और कार्बन डाइऑक्साइड का फ्लो यहाँ से राइट पार्ट से कहाँ चला आ गया, कहाँ आ गया, इधर लंग्स में, और यही लंग्स में जो है ये फिर होते हुए ट्रेकिया से होते हुए बाहर निकाल दिया जाता है CO2. ओके, सो दिस इज द
सिंपल प्रोसेस ऑफ ब्रीदिंग आई हो शायद हमने आपको बताया कि नहीं बताया कि रेस्पायरेशन इन व्हेन वी स्टडी अबाउट द ह्यूमन बीइंग आपको हम अभी बता चुके हैं पहले ही कि ह्यूमन बीइंग में जब हम पढ़ते हैं एनिमल्स में रेस्पायरेशन तो इट कम्प्लीट इंटू थ्री स्टेप फर्स्ट इज ब्रीदिंग दिस इज ब्रीदिंग ब्रीदिंग क्या है इनटेक ऑफ ऑक्सीजन एंड इवोल्यूशन ऑफ CO2 इनटेक ऑफ ऑक्सीजन एंड इवोल्यूशन ऑफ CO2 इज कॉल्ड ब्रीदिंग ब्रीदिंग क्या होता है एनिमल में कंप्लीट इनटू थ्री स्टेप आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू ब्रीदिंग एक्सचेंज ऑफ गैसेस एंड द थर्ड इज सेलुलर रेस्पिरेशन और हमने आपको बताया ब्रीदिंग क्या है ब्रीदिंग इज ओनली इनटेक ऑफ ऑक्सीजन एंड इवोल्यूशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड ऑक्सीजन को लेना और कार्बन डाइऑक्साइड को निकालना इट्स ए प्रोसेस दैट इज नोन एज ब्रीदिंग यानी इसको निश्वसन और उच्छ्वास भी कहते हैं ऑक्सीजन जब अंदर आते हैं उसको हम अंदर सांस लेना उच्छ्वास बाहर जब कार्बन डाइऑक्साइड को हम निकालते हैं इसके बाद अभी हमने यहाँ पर देखा एक्सचेंज ऑफ गैसेस में क्या है यहाँ पर जो है हम ऑक्सीजन को लेते हैं इसके थ्रू और ऑक्सीजन यहाँ पर आई कहाँ पर आई यहाँ पर लंग्स में एल्वियोलाई के थ्रू कहाँ चली गई लेफ्ट हार्ट में ठीक है और यहाँ राइट पार्ट से आपका कार्बन डाइऑक्साइड निकल के कहाँ चला गया लंग्स में यानी ऑक्सीजन लिया हमने और लंग्स को यहाँ पर वापस कर दिया ठीक है बाहर निकलने के लिए ये क्या है एक्सचेंज ऑफ गैसेस और एक्सचेंज ऑफ गैसेस केवल यही नहीं होता है इसके बाद भी हम देखते हैं कि जो यहाँ से जो ऑक्सीजनेटेड ब्लड इट गोज टू वी शुड नो फ्रॉम वेयर कार्बन डाइऑक्साइड कम्स सो कार्बन डाइऑक्साइड कम्स इन द ड्यूरिंग द सेलुलर प्रोसेस ऑफ सेलुलर रेस्पिरेशन यहाँ पर जो ऑक्सीजन आपकी कहाँ जाती है दिस ऑक्सीजनेटेड ब्लड गोज टू द डिफरेंट पार्ट ऑफ द बॉडी मीन्स डिफरेंट टिश्यू ऑफ द बॉडी मीन्स डिफरेंट सेल्स ऑफ द बॉडी एंड यू नो दैट इन द सेलुलर रेस्पिरेशन वी विल स्टडी आफ्टर सम टाइम इन द सेलुलर रेस्पिरेशन यू नो दैट कार्बन डाइऑक्साइड ड्यूरिंग द कम्बशन आई हैव ऑलरेडी टोल्ड यू द डेफिनेशन ऑफ रेस्पिरेशन इन द सेलुलर रेस्पिरेशन द कम्बशन ऑफ फूड मीन्स ऑक्सीजनेशन ऑफ फूड मटेरियल टेक्स प्लेस रिजल्टिंग इन द इवोल्यूशन ऑफ कार्बन डाइऑक्साइड एंड फॉर्मेशन ऑफ ए लॉट ऑफ एनर्जी वहां पर हम देखते हैं कि कार्बन डाइऑक्साइड निकलती है सेलुलर रेस्पिरेशन में और वहीं से कार्बन डाइऑक्साइड कहाँ चली आती है इस राइट पार्ट ऑफ द हार्ट हार्ट के राइट पार्ट में आ जाती है वेन्स के थ्रू और वहां से फिर राइट हार्ट से फिर कहाँ कार्बन डाइऑक्साइड यहाँ लंग्स में और लंग्स से बाहर निकाल देती है दिस इज नोन एज एक्सचेंज ऑफ गैसेज आपका एक्सचेंज ऑफ गैसेज हुआ ना एक्सचेंज ऑफ गैसेज यहाँ पर कार्बन ऑक्सीजन आई ऑक्सीजन पूरे बॉडी पार्ट में गई और वहां से पूरे बॉडी पार्ट से कार्बन डाइऑक्साइड आई और हार्ट से होते हुए लंग्स में आई लंग्स से होते हुए बाहर निकाल दी गई यानी गैसों का एक्सचेंज हुआ ऑक्सीजन ली गई और कार्बन डाइऑक्साइड को बाहर निकाल दिया गया ओके नाउ द थर्ड एंड मेन पार्ट एज वी नो दैट लंग इज द मेन पार्ट ऑफ द रेस्पिरेटरी सिस्टम इन द सेम वे इन द प्रोसेस सेलुलर रेस्पिरेशन इज द मेन स्टेप ऑफ द रेस्पायरेशन सेलुलर रेस्पिरेशन जो है मेन स्टेप है रेस्पायरेशन का ओके